अरे ये तो गाय है, घास खा रहा है। ये कबूतर जेसीबी का ऊपर सुन रहा है। ये हाथ है। छोटा भीम ढोल बजा रहा है। साइकिल है। साइकिल, वाह वाह, कितना बढ़िया साइकिल। ओफ ओफ। हाथ है। क्या मिल रहा है, क्या नहीं। सब्सक्राइब करो आगे का वीडियो देखने के लिए। चल रहा है। ये देखो देखो देखो, ये निकाल गया एरोप्लेन।